अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। उम्मीद आप सब ठीक होंगे। नवीद ऑटोमोटिव स्पेशलिस्ट में आप सबको वेलकम कहता हूँ। मेरे पास एक गाड़ी आई है आज। इनसाइड द इंजन नॉइस, टक टक की आवाज़ आ रही है, ये आप सुन सकते हैं। ये आप टक टक की आवाज़ सुन सकते हैं। बहुत ज़्यादा आवाज़ है इंजन के अंदर। अब हम चेक करेंगे कि ये आवाज़ क्यों आ रही है। जो चेक करने का जो तरीकाकार है, सबसे पहले हम फ्यूल और इंजन ऑयल का सैंपल लेंगे। फ्यूल ठीक है इसका, इंजन ऑयल का सैंपल लिया वो भी ठीक है। इसके बाद हम इसका इंजन कंप्रेशन टेस्ट करेंगे। लाइट आ रही है, चलो बात बात इंजन कंप्रेशन भी ठीक है। 170 180 तक है इंजन का कंप्रेशन। 150 प्लस होना चाहिए PSI। हम इसका टैपेट कवर खोल के चेक करेंगे। ये देखें, ये पहले से खुला हुआ है इसका टैपेट कवर। ये आप देख सकते हैं सिलिकॉन लगी हुई है टैपेट कवर जैन को, जो कि जेन्युइन नहीं आती। ये ओवर हीट अप होने की वजह से ये हेड भी खुला हुआ है, इसका हेड गैस्केट डली हुई है इसकी। ओवर हीट हुई हुई है गाड़ी। ये जो गाड़ी की माइलेज है, ये वहाँ 58 चली हुई है ये गाड़ी। ये है जी इसका हेड गैस्केट, जो कि तकरीबन ठीक ही है। ये आ गया इसका हेड। ये आप देख सकते हैं हीट अप होने की वजह से इंजन के बोर के अंदर ये आप स्कोरिंग मार्क्स देख सकते हैं तीनों सिलेंडर के अंदर, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद ये आप देख सकते हैं कनेक्टर रॉड, इसके अंदर ये प्ले है। ये है इसका दूसरे नंबर का कनेक्टर रॉड। इसके अंदर ये चेक करें, बहुत ज़्यादा प्ले है। आप गजब पिन को दोनों साइडों से दबा के रखें और प्ले कराएं कनेक्टर रॉड को, तो बहुत ज़्यादा प्ले है इसके अंदर। जो आपको शुरू में आवाज़ आ रही थी टक टक की, वो इसी की थी। अब मैं आपको इसके मेन चेक करवाता हूँ। ये है जी इसका मेन दीवार। ये देखें, इसके ऊपर भी स्कोरिंग मार्क्स आए हुए हैं। ये देखें, ये मसला है ओवर हीट होने की वजह से, ये मसला आया है इसके अंदर। ये आपको दूसरे मेन भी चेक करवा देते हैं। ये है इसके मेन बैरिंग। ये आप देख सकते हैं, इसके ऊपर भी स्कोरिंग मार्क्स आए हुए हैं। एक नंबर में कुछ ज़्यादा हैं। ये देखें, बहुत ज़्यादा स्कोरिंग मार्क्स हैं इसके ऊपर। ये आगे इसका हेड असेंबली, क्रैंक शाफ्ट, पिस्टन, कनेक्टर रॉड और शॉर्ट ब्लॉक, ये इसका रिप्लेस होगा क्योंकि ये ओवरऑल नहीं होता। इसके ओवर साइज़ के पिस्टन नहीं आते, जिसकी वजह से इसका पूरा शॉर्ट ब्लॉक रिप्लेस होगा। ये जो आप देख सकते हैं, ये रिप्लेस होगा। के साथ ही आज की हमारी इस वीडियो का अख्ताम होता है। इसी इंजन की नेक्स्ट वीडियो के साथ हम हाज़िर होंगे न्यू शॉर्ट ब्लॉक असम्बल के लिए। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। अगर ये हमारी वीडियो आपको अच्छी, इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को। अल्लाह हाफ़िज़।